हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज का वीडियो है SPA 10000 और LXA 4500 इसके साउंड टेस्टिंग का, जिसमें मैं आपको इस एम्पलीफायर पर बेस चला के दिखाऊंगा। SWX 1300DX के 2 पीस पर चैनल एक बेस, और दूसरे एम्पलीफायर पे चलेगा हमारा DRX 525 का 2 टॉप। तो आइए पहले मैं आपको टॉप दिखाता हूँ और बेस दिखाता हूँ कौन सा चलेगा। और बेस हम यूज करने वाले हैं इसमें SWX 1300DX, इसके 2 बेस चलाएंगे, और टॉप में हमारा DRX 525 रहेगा। तो आइए पहले सेट कर लेते हैं इसे। बॉक्सर को हमने जमा रखा है और यहाँ पे एम्पलीफायर हमने सेट कर रखा है। वोल्टेज देख सकते हैं, यहाँ पे बॉक्सर का कनेक्शन किया जा रहा है। तो दोस्तों, वैसे तो मैंने आपको पहले भी बता दिया, लेकिन साउंड टेस्टिंग से पहले एक बार फिर से बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे वायरिंग किस प्रकार से किया गया है। LXA 4500 इस पे हमारा ये डुअल बेस चल रहे हैं। एक जोन पे एक डुअल बेस चल रहा है और दूसरे जोन पे एक डुअल बेस चल रहा है। और SPA 10000 में DRX 525 के 2 टॉप चल रहे हैं, जो कि 2 ohms पे कनेक्ट है। तो इस तरह से वायरिंग किया गया है। तो आइए देख लेते हैं इसका साउंड टेस्टिंग। हेडफोन का यूज करिएगा ताकि आपको क्वालिटी अच्छे से समझ में आ जाए। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा, काफ़ी अच्छा साउंड क्वालिटी मिल रहा है। आइए एक बार फिर से दूसरे सॉन्ग पे साउंड टेस्टिंग देखते हैं, और इसमें मैं आपको थोड़ा सा इसका लॉन्ग थ्रो दिखाऊंगा कि इसमें किस प्रकार से हमें थ्रो मिल रहा है। और करीब करीब मैं आपको 100-200 फीट दूर जा करके इसका साउंड आपको सुनाऊंगा। तो हेडफोन का यूज करिएगा ताकि आपको बेटर एक्सपीरियंस मिल सके। देखिए ऑटो फैन कैसे काम करता है।
दोस्तों जैसा कि आपने देखा इसका लॉन्ग थ्रो भी काफ़ी अच्छा है। जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया, करीब 150 मीटर दूर से मैंने इसका आपको साउंड टेस्टिंग दिखाया। काफ़ी अच्छा साउंड बन रहा है। यहाँ पे SWS 1300DX है, ये फ्रंट बेस में है, इसलिए इसका थ्रो काफ़ी ज़्यादा मिलता है। और क्योंकि 4 इंच का वॉइस कोइल है प्लस आउजा का 650 वाट का, इसलिए इसका क्वालिटी ही बेस्ट है और इसका थ्रो काफ़ी अच्छा मिल रहा है। इस वाले बेस को आप लाइव प्रोग्राम में यूज़ करेंगे तो काफ़ी अच्छा साउंड क्वालिटी मिलेगा। इस वाले बेस में बहुत ही अच्छा मीठा बेस मिलेगा आपको। और DRX 525 का थ्रो काफ़ी अच्छा है, लेकिन अगर आप डीजे में यूज़ करना चाहते हैं तो DRX 625 लीजिएगा, जो कि डीजे के लिए बेस्ट रहेगा। और ये वाला टॉप आपका लाइव प्रोग्राम या फिर छोटे साउंड सिस्टम के लिए बेस्ट है। और वैसे तो मैं इसी का यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मैं इसके लिए बूस्टर एम्पलीफायर का यूज़ करता हूँ। और अगर आप ये 525 वाला टॉप लेते हैं DJ प्लस का, तो आप इसके लिए बूस्टर एम्पलीफायर यूज़ करना, इसे पावर एम्पलीफायर पे मत चलाना, क्योंकि इसका वॉइस कोइल 2 इंच है, इसलिए पावर एम्पलीफायर को हैंडल नहीं कर पाएगा। अगर आप थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा वॉल्यूम देंगे तो हो सकता है ये टॉप डैमेज हो जाए, तो आप इसे बूस्टर एम्पलीफायर पे ही यूज़ करना। और रही बात बेस का, तो इस वाले बेस के लिए आप कोई भी एम्पलीफायर यूज़ कर सकते हैं। 4000 वाट से लेकर के 4500 वाट का कोई भी एम्पलीफायर चलेगा, बेस्ट क्वालिटी देगा। तो आइए एक बार फिर से इसका साउंड टेस्टिंग देखते हैं। हेडफोन का यूज करिएगा। तो दोस्तों ये देखा आपने इस सेटअप का साउंड टेस्टिंग आपको कैसा लगा बिल्कुल नीचे कमेंट करना। और हर वीडियो की तरह चलिए इस वीडियो में भी आपको मैं इसका प्राइस बताता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं DRX 525। तो ये वाला अगर आप 2 टॉप लेंगे तो आपको समथिंग 34,000 से लेकर के 35,000 रुपये देना पड़ेगा। और अगर आप ये बेस लेना चाहते हैं आउजा का, तो SWS 1300DX इसका मॉडल नंबर है। और इस टाइप से अगर आप 2 बेस लेंगे तो आपको 60,000 से लेकर के 65,000 रुपये पड़ेगा। मार्केट में थोड़ा बहुत अप डाउन हो सकता है। और LXA 4500 इसका प्राइस है अप्रॉक्स 44,000 रुपये। और SPA 10,000 इस वाले एम्पलीफायर का प्राइस है अभी 34,000 रुपये। काफ़ी अच्छा सेटअप है, इस टाइप का आप सेटअप ले सकते हैं। और ये सेटअप जो है लाइव प्रोग्राम के लिए बेस्ट है। तो दोस्तों ये देखा आपने इस पूरे सेटअप का वायरिंग प्लस इसका पूरा डिटेल्स मैंने आपको बताया, साथ ही साथ इसका आपको प्राइस डिटेल भी दिया है। और दोस्तों जाते जाते आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए और बेल आइकन को भी इनेबल करना, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुँच सके और आप वीडियो का मजा ले सकें। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नए वीडियो में। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।